अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं थोड़ा इमरान भाई इमरान गोट फार्म तो भाईजान एडू पट्ठा की दी वेंदे इमरान भाई, ठीक है। इमरान लाड़ कनू लाल स्वर वाले भाई कनू ए इमरान गोट फार्म ते वेना पैन भाईजान डूहे पट्ठा 3 तरीक 7वां महीना सन 2026 जुमेरात दी रिवारी है। माशाल्लाह ए डूहे भेणियां भाईजान, ए देखो ए डूहे दूजा दूजा वारा पट्ठा हैं, गेशा हैं भाईजान, ठीक है। माशाल्लाह ज़रूर पढ़सो जेरे दोस्त बाप देखसो जनाब, ए इमरान लाड़ कनू की दी वेने भाईजान, ठीक है ना। ये देखो माशाल्लाह, ठीक है। ये इमरान गोट फार्म में लगी थी डेरे बखे वाले इमरान भाई कनू।